सो हेलो गाइस, कैसे मेरे यूट्यूब फैमिली। आज लेके आ चुका हूँ आप लोगों के लिए सबसे पावरफुल दो एम्पलीफायर, वो भी दोनों 5200 है। दोनों ही एमबी कलेक्शन का माल है और उसका साउंड टेस्टिंग भी करने वाले हैं। सबसे पहले आपको एम्पलीफायर दिखाते हैं कौन सा है, ठीक है भाई। ये देखो भाई, पहले बात करते हैं इस मिनी 5200 के बारे में। भाई ये आपको 300 वाटेज में है, जो कि सिंगल चैनल है। और ये भी 300 वाटेज में है, लेकिन ये डुअल चैनल में है, ठीक है। तो अभी इन दोनों का साउंड टेस्टिंग करने वाले साथ में। भाई देख सकते हो कितना लग रहा है। और इसमें ट्रांसफार्मर लगा हुआ है भाई 40040 8 एम्पियर। इसमें बास टेबल बोर्ड भी है, ठीक है। और इसमें भाई ट्रांसफार्मर 14014 लगा हुआ है, ठीक है। और इसमें बास टेबल बोर्ड नहीं है, ठीक है। तो अभी साउंड टेस्टिंग को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले भाई सब्सक्राइब करना और लाइक जरूर से करना। ऐसी अमेजिंग वीडियो आप लोगों के लिए मैं लाता रहूँगा। तो आओ साउंड टेस्टिंग को स्टार्ट करते हैं। चैनल बने तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना भाई। तो भाई सेटअप कंप्लीट, आओ साउंड टेस्टिंग को स्टार्ट करते हैं। तो भाई साउंड टेस्टिंग कैसा लगा आपको ज़रूर से कमेंट में बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। सब्सक्राइब जरूर से कर लेना मेरे भाई।